सरकार को यही अपील करना चाहेंगे कि समाज में बुराइयां बहुत ही ज़्यादा फैल गई है और वो इस तरफ देखें और पिता जी को रिहा करके पहले की तरह सही मार्ग पे सारी दुनिया को लेके आए जी। नमस्कार, मैं परविंदर कौर द फैक्ट आई विच तुहाडा बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं डेरा सच्चा सौदा के बारे दे। तीन तुहाडा नाम? सुखप्रीत इंसा। सुखप्रीत जी, तुसी डेरा सच्चा सौदा विच जाने हो, तुहानू उत्थे की सत्संग जदों बाबा जी फरमाया करदे सी, की तुहानू उस सत्संग च की सिखाया जांदा सी, की ज्ञान दिता जांदा सी? देखो जी, डेरे सच्चे सौदे बहुत टाइम तो जुड़े सी साडी पूरी फैमिली ते दादा जी पापा जी हम छोटे सारे जाते जी। तो सब नूं यही शिक्षा मिलती है भी सही राह ते चलो, नशा ना करो, बुराई ना करो, भले काम करो। सारा कुछ पिता जी के कहण ते ही हुंदा सीगा जी साडे सारे ही। बाकी जिन्ने भी डेरा प्रेमी है वध तो वध वो अपने विश्वास ते कायम है। पिता जी के ना होने करके भी उन्होंने बहुत विश्वास है अपने परम पिता जी ते, हजूर पिता जी ते, और हमेशा रहेगा जी। जी मैम, जिमें अज समाज च बुराइयां फैल रही हैं, बाबा जी दे इत्थे ना होने कारण की समाज च बुराइयां फैल चुकियां ने, की किन्नी ज़रूरत है समाज नूं उन्हां दी? ना होने करके बहुत सारे समाज नूं विपत्तियां का सामना करना पड़ रहा है जी। नशा बहुत ही ज़्यादा फैल गया है जी। वैसे देखा जाए तो छोटे छोटे बच्चे आजकल इतना नशा करने लगे हैं कि आने वाली जे इसमें सुधार ना हो तो आने वाली पीढ़ी दर बदर जमा नरक बनती जाएगी जी। जी समाज नूं अज बाबा जी की किन्नी लोड़ है होर, मतलब कि जल्द तो जल्द तुसी चाहुंदे हो कि बाबा जी नूं जल्द लाया जाए इस समाज विच? जी हाँ जी, बहुत ही वो अपने समय की कदर करते हुए बहुत ही चाह रहे हैं भी हमारे पिताजी हमारे बीच आए और इस लोगों को सही राह पे लेके आए जी। जी मैम, सरकार नूं की अपील करना चाहोगे तुसी? सरकार को यही अपील करना चाहेंगे कि समाज में बुराइयां बहुत ही ज़्यादा फैल गई है और वो इस तरफ देखें और पिता जी को रिहा करके पहले की तरह सही मार्ग पे सारी दुनिया को लेके आए जी। मैम, एक और चीज़ मैं तुहाडे तो पूछना चाहूँगी कि डेरा सच्चा सौदा विच महिलावां नूं लैके की माहौल है? देखो जी, वैसे महिलाओं अलग ही होती है जी भाइयों से। उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। जैसे अलग केबिन बने होते हैं, अलग सामान जमा होते हैं, उनके अलग ही खाना होता है, अलग ही रहना सहना नहाना करना सारा कुछ अलग होता है।